हाय दोस्तों, कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक होगा। तो आज मैं बताने जा रहा हूँ कि फ्री की जियो टून पे रिंगटोन कैसे लगाएं। फ्री में जियो टून कैसे लगाएं। जियो सिर्फ फ्री में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके लिए छोटा सा। ज़्यादा बकवास नहीं करता हूँ सर, चलो वीडियो शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या होगा, यहाँ जाके माई जियो लिख लेना है। माई जियो लिखे, इसको डाउनलोड कर लेना है। अपडेट। तो हाय दोस्तों, चलो इसको डाउनलोड होने के बाद आपको इस पे जाना है। इस पे जाने के बाद आपका मोबाइल नंबर कुछ भी मांगे दे देना है। मैंने तो पहले से डाउनलोड कर रखा है इसलिए। फिर इस पे जाके ये है फॉर डाटा और ये है जियोटून कॉल्स। तो फिर हमको जियोटून पे कॉल, फिर यहाँ ले जाके बहुत तेरे आगे गए। शुभारंभ हो, दिल चाहते हो या जा चाहते। सेट, ये सेट वाला है, ये जो भी करना है ये सेट एस जियो टून्स। तो हाय दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो मस्त लगी तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना।